अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली। आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। सिकंदराबाद रेलवे पुलिस ने एक शातिर खातून को गिरफ्तार किया। शेख सना नामी 28 साल, इसके कब्जे से 26 तोले सोना बरामद किया। ये ट्रेन में जाने वाले मुसाफिरों के साथ दोस्ती करके और मौका देखकर उनका सामान चुराया करती थी। इसके अलावा बटुए और दीगर सामान पर हाथ साफ किया करती थी। कई बार शिकायतें मिलने के बाद सिकंदराबाद रेलवे पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर आदि रेड्डी टीम बनाकर इसको गिरफ्तार किए। आज इसको अदालती तहवील में दे दिया गया है। सारे तफसीलात जी अशोक कुमार, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस रेलवे ने बताया। मोहम्मद इमरान के साथ मैं शेख रहमत अली, क्राइम टुडे न्यूज़, हैदराबाद। कुमारी पुलिस स्टेशन सिकंदराबाद में सस्पिशियस सर्कमस्टेंस में घूम रही थी। हमारे आरपीएफ और जीआरपी स्टाफ दोनों मिलकर उसे पकड़कर इंक्वायरी किए गए है। उसमें पहले भी पंजागुट्टा और जंगाम पुलिस स्टेशन के जुरिसडिक्शन में चोरी करे बोल के मालूम हुई है। और हम जब कस्टडी में लेके इंक्वायरी किए तो 5 केसों में कुबली है। और ये मुलजिम करने से हम 20 तोला 26 तोला गोल्ड को हम रिकवरी करे हैं। उसको अरेस्ट करके हम प्रोड्यूस कर रहे हैं। और यहाँ हमारे आरपीएफ स्टाफ और जीआरपी स्टाफ दोनों के लिए ऑफिसरों को बोल के रिवार्ड दिलाने का रिकमेंड कर रहे हैं। थैंक यू। सच की तलाश का नाम, आपका अपना क्राइम टुडे न्यूज़।